तो दोस्तों ये फ्रंट डोर वॉशिंग मशीन है सैमसंग का। ये देखिए भाई, इसमें कस्टमर बताए कि मशीन हमारी लोड नहीं उठा रही है और साउंड भी आ रहा है। तो ये देखिए इसका ड्रम देखिए भाई कितने अच्छे से हिल रहा है, मतलब प्ले आ गया है, या इसका पीछे जो एक्स टाइप का जो हमारा स्टैंड होता है, जो एंगल होता है वो टूट चुका है या प्ले आ गया है इसके अंदर, वही इन्फॉर्म करने के लिए अभी देखिए खोल रहा हूँ मैं। काफ़ी मतलब मोटर भी खोल चुका हूँ इसकी ऑलरेडी, वायरिंग निकाल रहा हूँ अभी, मतलब इजीली पूरा आसानी से खोल सकूँ, क्योंकि वीडियो भी ज़्यादा नहीं ले सका भाई, शॉर्ट लेके आपको डाल रहा हूँ मैं ये। तो इसमें मेन प्रॉब्लम क्या है हम वो देखने के लिए ओपन कर रहे हैं। कभी भी ऐसा ड्रम ऐसा हिल रहा है या लोड नहीं उठा रही मशीन, तो उसका मेन रीज़न क्या है ये देखिए। अभी पूरा मशीन टोटली ओपन कर दिया अपन, ड्रम पूरा बाहर निकाल दिया, इसकी प्लास्टिक की बॉडी भी निकाल चुके हैं हम लोग इसकी बाहर। तो आइए आपको बताता हूँ कि प्रॉब्लम क्या है। ये देखिए भाई, ज़बरदस्त तरीके से इसका एक्स एंगल जो होता है वो टूट चुका है, यानी टोटली टूट चुका है, यानी कपड़ों का ज़्यादा लोड डालने की वजह से टूट चुका है ये। तभी हम इसको चेंज कर देंगे, अभी चेंज करके इसके अंदर जो है सो अच्छा थोड़ा साफ़ सफाई करके फिर इसको हम अच्छे से लगा देंगे। आपको मैं बताऊंगा। ये देखिए भाई, इसके बोल्टन जैसो आसानी से नहीं खुलते भाई, इनको क्या है अच्छे से हीट करना होता है। ये देखिए इसका एंगल हम अच्छे से हीट कर रहे हैं ताकि इसके बोल्ट जो है आसानी से खुल जाए। 3 बोल्ट आते हैं, 3 भी जो है 10 नंबर के होते हैं, वो हम उसको आसानी से खोलने के लिए इसलिए इस तरह से हीट कर रहे हैं। ये देखिए अभी अच्छे से हीट हो चुका है, अभी ये खुल चुके हैं। हम अभी ये नया लेके आए, ये नया लेके आके इसको बिठा दिए, इसके सिर्फ बोल्टा टाइट करना है। देखिए नया एंगल है ये, इसको हम सिर्फ साइड से बोल्टा टाइट करने वाले। ये देखिए खैर पूरी फिटिंग हो गई भाई, अभी चालू करा मैं, स्पिन में डाला, ये देखिए भाई ज़बरदस्त A1 तरीके से हो